आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके वन प्लस फ़ोन में कॉल आने पर रिंगटोन का साउंड नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो इसके लिए फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में नीचे आइए, नीचे ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऊपर अब ये ऐप मैनेजमेंट आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो अब नीचे आइए, नीचे आएंगे तो आपके फ़ोन में आएगा डायलर, या फिर आपके मोबाइल में एक फ़ोन नाम से ऐप आएगा। तो ये फ़ोन आ रहा है तो फ़ोन पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये फोर्स स्टॉप करिए, नीचे इस पर क्लिक करिए और स्टोरेज यूसेज पे क्लिक करिए। क्लियर कैशे करिए, ऊपर ये क्लियर ऑल डेटा करिए और ये डिलीट या फिर ओके करिए। तो ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होता है। तो बैक आइए और ऊपर अब ये मैनेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। नीचे ये रिंगटोन आएगा, वाइब्रेट आएगा। अगर ये दोनों बंद हैं तो ये ऑन करिए। ये दोनों ऑन होने के बाद बैक आइए सेटिंग में, ऊपर आकर आएगा ये साउंड एंड वाइब्रेशन। तो ये साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए। यहाँ पे आएगा ऊपर ये DND डू नॉट डिस्टर्ब मोड, इस पे क्लिक करिए। अगर आपके फ़ोन में ये DND ऑन है तो ये बंद करिए। ये बंद होने के बाद बैक आइए, साउंड मोड आएगा, इस पे क्लिक करिए। अगर आपका वाइब्रेट या फिर साइलेंट मोड सेट है तो ऊपर ये रिंग आएगा, रिंगिंग, इसे सेलेक्ट करिए और नीचे आइए। नीचे आकर ये रिंगटोन आएगा, रिंगटोन पे क्लिक करिए और ऊपर ये SIM1 आएगा। अगर आपका SIM1 के लिए कोई रिंगटोन सेट नहीं है तो इनमें से कोई रिंगटोन सेट करिए। तो रिंगटोन लगाने के लिए सिंपली रिंगटोन पे क्लिक करिए और ऊपर SIM2 पे क्लिक करिए। इसी तरीके से क्लिक करके कोई रिंगटोन आप लगा सकते हैं। अगर रिंगटोन सेट नहीं है तो यहाँ पे रिंगटोन सेट होने के बाद बैक आइए और ये सारी सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद अब अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए या फिर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और अब चेक करिए कॉल आने पर आपके फ़ोन में रिंगटोन का साउंड आ रहा है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।